गाइस तो आज हम आपको ले चलते हैं एक न्यू इंजन की ओर, जो कि ये आपने पहले कभी नहीं देखा होगा और बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। गाइस मैंने भी जब देखा तो मैं भी बिल्कुल शॉर्ट हो गया था। अगर आप लोग भी देखोगे तो आप भी यही बोलोगे क्या बात है। चलो करो। तो देखा गाइस आपने कितना अच्छे से वर्क कर रहा था इंजन। ये बिल्कुल पैदाइशी इंसानी इंजन है।